ट्रैक्टर के पहिए छोटे बड़े क्यों होते हैं? आपने कभी न कभी किसी न किसी जगह पर ट्रैक्टर को तो देखा ही होगा। तो आपने यह नोटिस किया है कि इसके पहिए छोटे बड़े क्यों होते हैं? तो चलिए इसके पीछे का रीजन हम बताते हैं। दरअसल ट्रैक्टर का उपयोग अधिकतर कृषि कार्यों और दलदली जगह पर किया जाता है, जिसका कारण इसके पहिए होते हैं। क्योंकि बड़े पहिए पीछे की ओर होते हैं, वे जल्दी से कीचड़ या मिट्टी से निकल जाते हैं, और छोटे पहिए का उपयोग बाएं और दाएं ओर जाने के लिए किया जाता है। ऐसे ही मजेदार वीडियो के लिए अपने भाई को चैनल को सब्सक्राइब करें।